बाज़ार से जब हम एग्स लाते हैं तो उन पे कहीं न कहीं धूल मिट्टी लगी हुई होती है, थोड़े से वो डर्टी होते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, अगर हम इन्हें इसी तरीके से सीधा फ्रिज में रखेंगे तो काफ़ी अनहाइजीनिक है। तो इन्हें मैंने यहाँ पर एक कंटेनर में निकाल दिया है और अब हम इसमें पानी से इन्हें अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद आप इन्हें अलग से एक प्लेट में निकाल लीजिए और उन्हें ड्राई होने के लिए रख दें। जैसे ही एग्स अच्छे से ड्राई हो जाएंगे तो फिर आप इन्हें अपने रेफ्रिजरेटर में रख दीजिए। थैंक यू एंड कीप वॉचिंग अनुराधा's चैनल।